जय जगन्नाथ नमस्कार। आज आम कपाल भारती क्रिया किपरि करा जाए एवं यार बेनिफिट कौन कौन पाई आम यह करवा से विषय जानिबा। कपाल भारती होउछि एक क्रिया जहाद्वारा कि आमर बेक गला मस्तिष्कर स्नायुतंत्र प्रभावित होता है। यह आम किपरि करवा यह प्रथमे आम मेरुदंड को सीधा कर बसीजा एवं दुई हाथ को ध्यान मुद्रा बा ज्ञान मुद्रा रे दुई आंठू पर रखिबा। आखि बंद प्रथमे दीर्घ श्वास नहीं जिबा। तापरे एक सेकेंड को एक थर गोटे मिनिट रे 60 थर श्वास आमे धक्का मारी पेट भीतर बाहर को छाड़िबा। यह करने द्वारा आमर कैल्शियम आयरन एवं प्रोटीन अभाव देखा जाई न थाए। विटामिन ए बी सी डी ई B12 सबकि आम ए कपाल भारती क्रिया द्वारा पाई जाई थाउ एवं आमर पेट भितर जो गैस थाए सी संपूर्ण भाव में नाश हो जाए थाए।